हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल माय ब्यूटीफुल भारत पे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज हम आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। तो हाउ टू गेट रिड ऑफ स्नोरिंग नेचुरली इन जस्ट 3 days। हाँ दोस्तों, 3 दिन में खर्राटों से छुटकारा पाने का एक जबरदस्त उपाय आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, जो स्नोरिंग होती है यानी कि खर्राटे, उसको हम लोगों को एक्चुअली हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये हो सकता है कि स्लीप एप्निया जैसे डिसऑर्डर्स या फिर किसी दूसरी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकता है। तो सिर्फ अगर हम सोने के बारे में सोचें तो जो इंसान खर्राटे लेता है वो तो आराम से सो जाता है, शायद वो अपनी गहरी नींद में चला जाता है, पर उसके साथ अगर कोई दूसरा व्यक्ति बाजू में सो रहा है तो उसकी नींद तो हराम हो जाती है डेफिनेटली। और एक स्वस्थ शरीर के लिए सुकून की नींद सबसे ज्यादा जरूरी होती है। कई बार नींद में जोर जोर से खर्राटे लेने वाले की वजह से, जैसा कि मैंने आपको कहा कि दूसरे का तो नींद खराब हो जाती है, पर जब वो बंदा खुद उठता है तो हो सकता है कि उसे भी पूरी तरह से चैन की नींद ना आई हो। और खर्राटे में जो इंसान जो खर्राटे भरता है उसके शरीर में एक तरह से ये एक संकेत भी हो सकता है कि उसके शरीर में कोई गंभीर समस्या घर कर रही है। तो हमें पूरा ध्यान देना चाहिए कि हमारा खान पान कैसा है। अगर वजन बहुत ज्यादा है तो उसके तरफ भी हमको ध्यान देना चाहिए कि वजन कम करा जाए। अगर धूम्रपान, अगर आप स्मोकिंग करते हो तो वो भी एक कारण हो सकता है ज्यादा स्नोरिंग का। और किसी किसी के शरीर में कोई एलर्जी होती है तो उसके वजह से भी स्नोरिंग हो जाती है। कभी बहुत थकावट की वजह से भी खर्राटे आते हैं व्यक्ति को। तो आज हम जानेंगे एक बहुत सिंपल सा और बहुत जबरदस्त उपाय जो कि आपको इस तकलीफ से निजात पाने में जरूर मदद करेगा। और ये ट्राइड एंड टेस्टेड है दोस्तों, ये डेफिनेटली आप जरूर ट्राई करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपने इसको प्रयोग किया तो आपका रिजल्ट क्या रहा। डेफिनेटली हमें पूरा यकीन है कि आपको ये जरूर फायदा करेगा। तो ज्यादा देर ना करते हुए दोस्तों, चलिए जानते हैं कि वो जबरदस्त उपाय, वो जबरदस्त नुस्खा क्या है। हाँ दोस्तों, इस नुस्खे में आपको उपयोग में लाना है सिर्फ देशी गाय का शुद्ध देशी घी, प्योर काउ घी। हाँ दोस्तों, यहाँ ध्यान देने की बात है कि हमें गाय का घी उपयोग करना है, ना कि भैंस के घी का। तो आप ध्यान दें कि गाय का घी आपको लेना है। और आपको करना क्या है दोस्तों, जब आप रात को सोने जा रहे हो, जिनको भी खर्राटे की तकलीफ हो तो वो लोग रात को सोने से पहले गाय के घी को हल्का सा गर्म कर लें, यानी कि गुनगुना, एकदम ज्यादा उबालना नहीं है दोस्तों, उसको हल्का सा गुनगुना करना है, ल्यूकवार्म। और फिर वो जो घी है उसकी 2-2 बूंदे नाक के नथनों में एक एक करके डाल देना है। और फिर उसके बाद उसे हल्का सा करके आपको अंदर की ओर खींचना है। ज्यादा जोर से ना खींचे दोस्तों, एकदम हल्के तरीके से, कुछ इस तरह से बस। और फिर उसके बाद आप सो जाएं। और ये प्रयोग आपको लगातार 3 दिन आप करके देखें। हमें पूरा यकीन है कि 3 दिन के बाद आपको खर्राटों की तकलीफ से डेफिनेटली राहत मिलेगी। और उसका अगर आपको प्रूफ जानना है तो आप अपने बाजू में जो भी बंदा सोता हो उससे आप पूछ सकते हैं कि क्या सिचुएशन है। और दूसरी बात,
साथ ही साथ ना सिर्फ ये आपके खर्राटों की तकलीफ से आपको निजात दिलाने में मदद करेगा, साथ ही साथ आप एक गहरी नींद का अनुभव करेंगे दोस्तों। जिनको भी आँखों की तकलीफ हो, जिनको गहरी नींद ना आती हो, उनको भी ये उपाय राहत दिलाएगा, उनको नींद अच्छी आएगी, मीठी नींद आएगी। तो हमें पूरा यकीन है कि आप इस उपाय को डेफिनेटली ट्राई करेंगे और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँगे कि आपका अनुभव कैसा रहा। तो पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। हमेशा की तरह जय हिंद, जय भारत।